जंगल में एक बूढ़ा सियार रहता था। एक दिन वह शेर से मिला और बोला, अब तुम बूढ़े हो गए हो, शिकार करना मुश्किल होगा, मैं तुम्हें जानवर लाकर दूंगा। शेर मान गया। सियार रोज एक जानवर लाता। एक दिन वह खाली हाथ आया और बोला, रास्ते में एक और शेर मिल गया, उसने जानवर छीन लिया। शेर गुस्से से भड़क उठा और सियार को उस जगह ले चलने को कहा। सियार उसे एक कुएं के पास ले गया और शेर को अपना प्रतिबिंब दिखाया। शेर ने सोचा कोई और शेर है, गुस्से में कूद पड़ा और मर गया।